बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को लंबी लंबी डिकारें लेता सुना तो फरमाया कि अपनी डिकारें कम लो, क्योंकि क़यामत के दिन सबसे बड़ा भूखा वो शख्स होगा जो दुनिया में शिकम भरकर यानी पेट भरकर खाता होगा। अल्लाह पाक हम सबको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन बेजाहिन नबील अमीन।